में DJI Action 2 कैमरा है जो कि काफ़ी साल से ऐसे ही रखा हुआ था। उसमें क्या मुझे दिक्कत परेशानी आ रही थी कि उसमें वीडियो क्वालिटी, क्लैरिटी सब एकदम अव्वल नंबर की है, ओके है, लेकिन मुझे उससे डाटा ट्रांसफ़र करने में, फ़ाइल शेयर करने में दिक्कत परेशानी हो रही थी। हर हर महादेव। आप सभी का मेरे YouTube चैनल VN एक्सप्लोर पे स्वागत है और मैं आपके लिए ऐसी ही एक एक्साइटिंग वीडियो लेकर आ रहा हूँ जिसमें मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूँगा, इसको अनवील करूँगा। ये अभी मेरे पास थोड़ी देर पहले ही रिसीव हुआ है दोस्तों। हमारे चैनल पे जैसे कि मैंने आपको कल भी बताया था कि लाइफ स्टाइल हो, डेली रूटीन हो, खाना पीना हो, घूमना फिरना हो, कोई भी नई चीज़ हम ख़रीदते हैं, पहनते हैं, यूज़ करते हैं, हर चीज़ को हम एक्सप्लोर करते हैं। इसीलिए हमारे चैनल का नाम है VN एक्सप्लोर, यानी कि वैशाली मेरी वाइफ और निशांत मैं। हम दोनों इस पूरी दुनिया में जो भी जीते हैं या जो भी हम एक्सपीरियंस करते हैं, ख़रीदते हैं, वो हम सारे चीज़ें आपके साथ शेयर करते हैं, साझा करते हैं, ताकि आपको भी उन चीज़ों को ख़रीदने में, इस्तेमाल करने में दिक्कत परेशानी ना हो। उसके अच्छे व्यूज़, उसके बुरे व्यूज़, जो भी उसका रिव्यू होता है, अच्छा बुरा एक्सपीरियंस, हम आपके साथ सारा कुछ शेयर करते हैं। तो इसीलिए एक और नई वीडियो में आपका मेरे तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, वीडियो में अंत तक बने रहना, वीडियो को स्किप मत करना, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। अच्छी लगे, बुरी लगे, कैसी भी लगे, कमेंट ज़रूर करना दोस्तों, ताकि मैं भी आप लोगों से कुछ सीख सकूं, क्योंकि आप हमारी फैमिली हैं और आप हमें जो सिखाएंगे वही हम आगे और अच्छे तरीके से अप्लाई करके आपको बता पाएंगे। तो मैं इसमें दोस्तों दिखाता हूं कि क्या चीज़ निकलने वाली है। जैसे कि दोस्तों आपने देखा, मैंने इस पैकेट को ओपन कर लिया है और इसमें देखते हैं क्या निकलने वाला है दोस्तों। इसमें कुछ इस तरीके का ये निकला है जिसको कहते हैं सैनडिस्क कंपनी का है मोबाइल पेन ड्राइव गो। इसको आप फ्लैश ड्राइव, OTG पेन ड्राइव इस नाम से भी जानते होंगे। और ये मैं बता देता हूँ आपको, ये 128 GB का है दोस्तों, ठीक है। इसको आप आईफोन, मोबाइल, लैपटॉप, मैकबुक, विंडोज़ जो PC होते हैं उसमें, मतलब सबके साथ ये कंपैटिबल है। इसका काम क्या है दोस्तों कि आपको कोई भी डाटा, फाइल, डॉक्यूमेंट कॉपी करने हो, ट्रांसफ़र करने हो, कट पेस्ट करके ट्रांसफ़र करने हो, तो ये एक जो है प्लग एंड प्ले है, यानी कि एक ये स्टोरेज का काम करता है। जैसे कि आपने अपने मोबाइल से कोई डाटा इसमें कॉपी किया, फिर उस डाटे को उठा करके कहीं आपने दूसरे PC में, लैपटॉप में, कंप्यूटर में, या आपकी टैबलेट हो गया, या एंड्रॉयड मोबाइल हो गया, या एप्पल का कोई फ़ोन हो गया, तो उसमें सब में कंपैटिबल है दोस्तों। तो जैसे कि इस पे लिखा हुआ है 2 in 1, यानी कि ये USB में भी काम करता है और Type-C में भी काम करता है। ये दोनों तरफ से है दोस्तों। देखो, इधर से ये जो है C टाइप है और बैक साइड से दोस्तों अगर आप देख पा रहे होंगे तो ये USB टाइप है, यानी कि ये जो इसका ऊपर वाला कवर है ये फ्लिप है, घूम करके आगे और घूम करके पीछे जाता है। तो इस पर कोई एक्स्ट्रा अलग से आपको कैप लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये बहुत ही काम की चीज़ है दोस्तों। ये मैंने क्यों लिया है, मेरे पास में DJI Action 2 कैमरा है जो कि काफ़ी साल से ऐसे ही रखा हुआ था। उसमें क्या मुझे दिक्कत परेशानी आ रही थी कि उसमें वीडियो क्वालिटी, क्लैरिटी सब एकदम अव्वल नंबर की है, ओके है, लेकिन मुझे उससे डाटा ट्रांसफ़र करने में, फ़ाइल शेयर करने में दिक्कत परेशानी हो रही थी, क्योंकि उसकी जो DJI Mimo ऐप है उसके थ्रू मैं जो है कनेक्ट करके 4K, 2K, 30 FPS या 40-60 FPS जो भी वीडियो में 4K में रिकॉर्ड कर रहा था, 2K में रिकॉर्ड कर रहा था, वो मैं फ़ोन में नहीं डाउनलोड कर पा रहा था। अगर डाउनलोड हो भी जाती थी तो सिर्फ उसकी वॉइस मुझे सुनाई देती थी, वीडियो नहीं चलती थी। तो कहने का मतलब ये है कि आप DJI Mimo ऐप से 4K से नीचे की वीडियो ही जो है आप DJI Mimo ऐप के थ्रू अपने DJI Action 2 कैमरे को कनेक्ट करके आप ले सकते हैं, कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी क्वालिटी ज़्यादा हाई रिजोल्यूशंस की है तो आप नहीं कर सकते। उसके लिए मैंने ये लिया है। अब मेरी जितनी भी आगे वीडियो मैं कोशिश करूँगा दोस्तों बनाऊँगा, वो DJI Action 2 कैमरे से ही बनाऊँगा, ताकि और हाई क्वालिटी और बहुत ही बढ़िया एनहेंस कलर और एकदम नेचुरल वीडियोस आप तक पहुँचें। वॉइस क्वालिटी, वीडियो क्वालिटी अच्छी रहेगी तो शायद आप लोगों को हम पर कुछ भरोसा हो, फेथ हो और हम आपको अच्छी वीडियोस इसी तरीके से भेजते रहें
ताकि आप हमारी वीडियो को स्किप ना करें और लास्ट तक देखें। दोस्तों मैं इसको DJI मीमो के DJI Action 2 के साथ मैं इसको यूज़ करूँगा और फिर आपको बताता हूँ कि भाई ये कितना बेनिफिट है, कितना फ़ायदेमंद है और कितना बढ़िया है। इसकी जो रीडिंग स्पीड है दोस्तों 400 Mbps पर सेकेंड है। ये फ़ाइल टू फाइल वेरी कर सकती है, यानी कि अगर 4K की वीडियो है तो कम हो सकती है, 2K की वीडियो है तो ज़्यादा हो सकती है, या JPG या नॉर्मल वीडियोस हैं MP4 हैं तो ज़्यादा हो सकती है। मैक्सिमम 400 Mbps की स्पीड है इसकी जो रीड वाली है, और जो राइट वाली स्पीड है उसका मुझे आइडिया नहीं है कितनी है। अगर मुझे इसके बारे में कुछ पता चलेगा तो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। दोस्तों इस प्रोडक्ट को ज़रूर मंगाएं, ये आपके लिए डेली यूज़ में बहुत ही फ़ायदेमंद है दोस्तों। और मेरी जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो दोस्तों लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को अंत तक देखें। अगली वीडियो के लिए मेरे चैनल पर जाएं और जितनी भी मैंने अब तक वीडियो बनाई हैं, जो भी चीज़ें मैंने एक्सप्लोर करी हैं या जो भी नॉलेजेबल आपको चीज़ें मैंने शेयर करी हैं, उनको प्लीज़ दोस्तों ज़रूर देखिए। जय श्री श्याम, बाय बाय, मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों।